तो 5 इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। फैक्ट नंबर 1, मनुष्य के शरीर में इतनी शक्कर होती है जिससे 10 कप चाय मीठी हो सकती है। फैक्ट नंबर 2, यूट्यूब पर भारत का सबसे ज़्यादा लाइक किया जाने वाला गाना वास्ते सॉन्ग है, जिस गाने पर 5.8 मिलियन से ज़्यादा लाइक्स है। फैक्ट नंबर 3, यदि आप अपनी कार की चाबी अपने सिर की दिशा में पकड़ते हैं तो यह रिमोट की सिग्नल सीमा को बढ़ाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यह आपके मस्तिष्क को रेडियो ट्रांसमीटर की तरह उपयोग में लेता है। फैक्ट नंबर 4, 7 घंटे से ज़्यादा सोने वाले लोगों के मुकाबले 6 घंटे से कम सोने वाले लोगों को जुकाम होने की संभावना 4 गुना अधिक होती है। फैक्ट नंबर 5, यदि आप प्याज काटते समय च्युइंगम चबाएंगे तो इससे आपकी आंखों से आंसू नहीं आएंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग, सब्सक्राइब माई चैनल फॉर सच अमेजिंग फैक्ट्स।